ऑफ रोडिंग तो करी लेकिन गाड़ी खराब हो गई हमारी। इसमें 5 साइन आ रहे हैं, 5 साइन आ रहे हैं। इसमें देखो कितने सारे साइन आ रहे हैं। इसमें एयर बैग का साइन आ रहा है, इसमें डोर खुले का साइन आ रहा है। गाइस गाड़ी में से धुआं आ रहा है, पता नहीं क्या हो गया। भाई ये क्या हो गया, गाड़ी में से इतना धुआं कैसे आ रहा है? अबे ये क्या हो गया? अबे ये क्या गिर गया? अबे यार हो गया काम। भाई ये तो खून की तरह निकल रहा है, लाल लाल। कहीं अभी हमने बगल से पानी मंगाया है, तो गाइस ये पानी डाल रहे हैं।